नमस्कार दोस्तों, आज के यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं विंटर सीजन में कफ़ के बारे में। तो कफ़ के बारे में मैं आज आप सबको 5 मेडिसिन होम्योपैथी की बताऊंगा जो ड्राई कफ़ में और स्पाज्मोडिक कफ़ में और वेट कफ़ में काफ़ी यूजफुल होती है। लेकिन कोई भी मेडिसिन लेने के पहले प्लीज़ आप अपने होम्योपैथिक फिजिशियन से कंसल्ट करके ही मेडिसिन लें। ड्राई कफ़ में सबसे अच्छी मेडिसिन होम्योपैथी की ब्रेवनिया, हायोसाइमस, रूमेक्स, स्पॉन्जिया एंड स्टिक्टा पल्मोनेल आती हैं, जो सिम्टम्स के अनुसार इनका बहुत अच्छा रोल देखने को मिलता है। वेट कफ में कॉक्टस कैक्टाई, एंट्रीमटार, एकोना, इपिकाक, पल्सिटिला, स्टर्नम मेट ये मेडिसिन आती हैं जो लूज कफ में काफ़ी अच्छा काम करती है। स्पाज्मोडिक कफ में जो बहुत ज़्यादा स्पाज्म होता है लंग्स में, उसके लिए आपको